السلام علیکم، میں ہوں وسیم افضل اور آپ دیکھ رہے ہیں میرا یوٹیوب چینل وسیم جی پی۔ آئی ایم فرام پاکستان بٹ لیو ان دبئی۔ امید کرتا ہوں آپ خیریت سے ہوں گے، اللہ پاک آپ کو اپنی حفاظت میں رکھے، تمام جائز مقاصد میں کامیاب کرے، آمین۔ جی، آج کا جو ٹاپک ہے ہمارا، جو آج کا ٹاپک ہے وہ ہے فری لانس ویزے کے بارے میں، فری لانس ویزے کے بارے میں، آزاد ویزے کے بارے میں، آزاد ویزا۔ سبسکرائب کریں ہمارے یوٹیوب چینل کو اور دبائیں بیل آئیکن تاکہ آپ کو ہماری ویڈیو سب سے پہلے ملے اور آپ لیٹسٹ انفارمیشن دبئی جابز اور دبئی کے متعلق حاصل کر سکیں۔ تھینک یو۔ لائک کریں ہمارے فیس بک پیج کو تاکہ آپ کو دبئی جابز کے ریلیٹڈ اور دبئی کے ریلیٹڈ لیٹسٹ انفارمیشن فیس بک پر ملتی رہے۔ تھینک یو۔ کیوں لیا جائے آزاد ویزے کے، فری لانس ویزے کے کیا فائدے ہیں، اس کے بارے میں ہم آپ آج کو کمپلیٹ انفارمیشن دیں گے اور آپ سب دیکھنے والوں سے ریکویسٹ کروں گا کہ ویڈیو کو لاسٹ تک ضرور دیکھیں اور انشاءاللہ اس سے آپ کو بہت فائدہ ملے گا۔ اور ایسے بہت سارے دوست جو دبئی میں انویسٹمنٹ کرنا چاہتے ہیں یا دبئی میں اچھی جاب چاہتے ہیں یا اوور ایج ہو گئے ہیں اور ان کو کوئی کمپنی، لیکن وہ اچھا کام جانتے ہیں، اچھا ایکسپیرینس ہے، اچھا کام ہے، لیکن ان کی ایج اوور ہونے کی وجہ سے کوئی کمپنی ان کو ویزا نہیں دے رہی، ایسے لوگ یا کوئی ایجڈ ہو گئے ہیں، 60+ ہو گئے ہیں اور وہ چاہتے ہیں کہ ہم کم خرچے میں دبئی میں سیٹل ہو جائیں، ان سب لوگوں کے لیے ہے۔ اسی طرح جو لوگ چاہتے ہیں کہ وہ فری لانس ویزے پر، آزاد ویزے پر آ کے دبئی میں ایجوکیشن حاصل کرنا چاہتے ہیں، اس طرح ادھر میڈیکل کے ریلیٹڈ کافی جو ہے نا اسٹڈی ہوتی ہے، جس میں گورنمنٹ کی ریکوائرمنٹ ہوتی ہے کہ صرف آپ کے پاس ویزا ہونا چاہیے، ایز اے اسٹوڈنٹ اگر نالج اسٹڈی کرنی ہے آپ نے، تو وہ بھی اس سب کے آج کے ہمارے ٹاپک سے فائدہ اٹھا سکتے ہیں، اور جو اچھا کمانا چاہتے ہیں وہ بھی ہمارے اس ٹاپک سے بہت ہی زیادہ فائدہ اٹھا سکتے ہیں۔ ٹھیک ہے جی، اب سب سے پہلے ہم آتے ہیں کہ اس میں جو ہے، جو بندے جاب کرنا چاہتے ہیں، جو ادھر آ کے اچھا کمانا چاہتے ہیں، وہ فری لانس ویزے پر کیسے کمائیں، کیسے اچھا فائدہ حاصل کریں، ان کے لیے سب سے پہلے ریکویسٹ ہے کہ سب سے پہلے وہ اچھی بات ہے کہ وہ اگر اچھا نالج وہ رکھتے ہیں، اچھا ان کے پاس ایکسپیرینس ہے، تو 3 منتھ کا وزٹ ویزا لے کے دبئی آئیں، تسلی سے یہاں پر کوشش کریں۔ اگر آپ کو کوئی اچھی آفر مل جاتی ہے کمپنی سی کی طرف سے تو بہت اچھی بات، اگر آپ کے پاس اچھا نالج ہے، آپ آئی ٹی کا کام جانتے ہیں، آپ الیکٹریشین ہیں، پلمبر ہیں، شٹرنگ اسٹیل میسن ہیں، یا آپ کوئی بھی ہنر جانتے ہیں، آپ اس فیلڈ میں نہیں جانا چاہتے، آپ چاہتے ہیں کہ جی میں ڈرائیونگ فیلڈ میں چلا جاؤں، یا آپ چاہتے ہیں کہ جی آپ یہاں پر فلیٹس کا کام کرنا چاہتے ہیں، اکاموڈیشن کا، بیڈ سپیس، پارٹیشن روم کا، جس طرح ہم آلریڈی کر رہے ہیں ادھر دبئی میں، اسی طرح اگر آپ چاہتے ہیں کہ کوئی سپلائی کا کام شروع کر دیں، کوئی ویجیٹیبل ادھر، ویجیٹیبل مین مارکیٹ سے لے کے چھوٹی مارکیٹ میں سپلائی کریں، یا فروٹس کا کام کریں، یا پی آر او سروسز دیں اور اس میں اچھی آؤٹ پٹ ملے آپ کو، تو فری لانس ویزا آپ کے لیے بالکل بہترین آپشن ہے، اس سے اچھا آپشن آپ کو کوئی اور نہیں ملے گا۔ اس میں جو سروس چارجز ہیں، اس کے کتنا چارج آئے گا، کتنا ایکسپینس آئے گا، کون کون سی کیٹیگری کے ہمارے پاس ویزاز ہیں فری لانس میں، وہ ہم آپ کو بالکل بتا سکتے ہیں۔ آپ ہمارے سروس چارج کے حوالے سے آپ ہمارے ساتھ واٹس ایپ پہ رابطہ کریں گے تو آپ کو کمپلیٹ انفارمیشن مل جائے گی کہ ہمارے پاس سروس چارجز کیا ہیں اور کتنا آپ کے اوپر چارج آئے گا، اس کے سروس چارجز کتنے ہوں گے ویزا نکلوانے کے لیے۔ اور جو ہوتے ہیں لوگ، جس طرح
बांग्लादेश से हमारे काफ़ी दोस्त हैं जिनका इधर रेगुलर वीज़े पर वो अप्लाई नहीं कर सकते, उनके लिए या घर का वीज़ा उनको लेना पड़ता है फ्रीलांस, या उनको लेना पड़ता है पार्टनर वीज़ा, वो भी हम सर्विस दे रहे हैं। ठीक है जी, बांग्लादेश से कोई भी दोस्त अप्लाई करना चाहता है तो उसको पार्टनर वीज़ा हमारे पास सर्विसेज अवेलेबल हैं, वो हम बिल्कुल प्रोवाइड कर सकते हैं। घर के वीज़े हमारे पास ही नहीं होते क्योंकि हमारी अपनी कंपनीज हैं इधर दुबई में, तो हम पार्टनर का वीज़ा उनको दे सकते हैं बहुत ही मुनासिब चार्जेस में। और इसी तरह बाकी पूरे वर्ल्ड में से कोई इंडिया से है, पाकिस्तान से है, नेपाल से है, श्रीलंका से है, अफ्रीका से है, अरब कंट्रीज से है, कोई मिनी बिजनेस करना चाहता है, किस तरह बहुत सारे लोग मैंने यहाँ देखे हैं जो इधर से परचेजिंग करते हैं वो बहरीन चले जाते हैं माल बेचने के लिए, बहरीन से थोड़ी परचेजिंग की और देखा जो इसकी कतर में डिमांड है कतर चले गए, कतर से निकले जनाब वो टर्की चले गए, टर्की से निकले जनाब वो इजिप्ट चले गए, इस तरह वो कंट्रीज़ में टूर करते रहते हैं और अच्छा बेनिफिट कमा लेते हैं। इसी तरह छोटी बीमार से वो काम चला लेते हैं अपना। इसी तरह फ्लैट्स का काम है इधर, बेड स्पेस पार्टीशन का काम है, अगर आपके अच्छे रिलेशन है यहाँ पर तो उसमें भी आप अच्छा कमा सकते हैं, लेकिन उसमें अगर आपको गाइडलाइन चाहिए इधर आके आपको हमारी रहनुमाई चाहिए वो भी हम पूरी आपको सपोर्ट करेंगे, नो प्रॉब्लम। अगर आप उसमें सेटल होना चाहते हैं तो दुबई में आके बिज़नेस करना चाहते हैं उसमें भी हम आपको फुल सपोर्ट करेंगे क्योंकि हमारा अपना बिज़नेस है वो, और फुल इन्फॉर्मेशन है हमें भी आपने वो बिज़नेस सेटअप कैसे करना है इधर। ठीक है जी, और इसके साथ साथ फिर दूसरा मज़ीद ऑप्शन आपको दे दूँ कि वो लोग जो स्टडी हासिल करना चाहते हैं, अभी रिसेंटली आप मेरे एक वीडियोस में जाएंगे तो हमने एक अफ्रीकन लेडी को दिया था वीज़ा फ्रीलांस, वो क्यों दिया था, वो यहाँ पर MBBS उसने किया था रशिया से और वो यहाँ पर एजुकेशन हासिल करने के लिए आई हुई थी दुबई में, तो उसको फिर हमने वीज़ा प्रोसेस करके दिया क्योंकि उनकी कॉलेज की रिक्वायरमेंट थी, जो DHA है दुबई हेल्थ अथॉरिटी है उनकी रिक्वायरमेंट थी कि आप कोई भी वीज़ा लेके आओ फ्रीलांस तो हम आपको एडमिशन दे देंगे, तो उनको फिर हमने प्रोसेस करवा के दिया। और बंदे की पेमेंट अगर रेडी हो तो इसका प्रोसेसिंग टाइम लगता है बड़ी मुश्किल से वर्किंग डेज में मैक्सिमम 5-6 चाहिए होते हैं, बस 5-6 वर्किंग डेज के अंदर हम वीज़ा इशू कर देते हैं ई वीज़ा, बाकी डॉक्यूमेंटेशन कंप्लीट होने में 15-20 दिन लगते हैं और बंदे का सारा काम मुकम्मल हो जाता है। ठीक है जी, अब इनकम कितनी आप कमा सकते हैं ये डिपेंड करता है जी आपकी मेहनत के ऊपर। अगर आप चाहते हैं कि जी आपके पास बहुत छोटी इन्वेस्टमेंट है और आप चाहते हैं कि उसमें अच्छी आउटपुट आप कमा लें मेहनत करके, यहाँ पर आप कारीगर लाइन के हैं, ट्रेडमैन हैं, तो उसमें आप पर मंथ 3,000 दिरहम तक आसानी से 2,500-3,000 आसानी से कमा सकते हैं, इलेक्ट्रीशियन, प्लम्बर, शटरिंग, स्टील, मैसन, ये सब लोग। और इसी तरह अगर आप ड्राइविंग फील्ड में जाना चाहते हैं तो उसमें भी यहाँ पर बहुत सारे चांसेज हैं, कंपनी के साथ गाड़ियाँ लग जाती हैं, इसके अलावा स्टाफ मिल जाता है आपको जिनको मंथली बेस पर पिक एंड ड्रॉप चाहिए होता है, और फैमिली मिल जाती हैं जिनको गाड़ियाँ चाहिए होती हैं, गाड़ी चाहिए, गाड़ी के लिए ड्राइवर चाहिए, तजवीद गाड़ी ड्राइवर चाहिए होता है, तो उसमें बंदा 3,500-4,000 दिरहम आसानी से कमा लेता है। PRO सर्विसेज हैं कि यहाँ पर जो बहुत सारे लोग आपको मिलेंगे जिनको इनकी इतनी ज़्यादा हाव नाव नहीं है भी कंपनी के डॉक्यूमेंटेशन कैसे करते हैं, अगर इमिग्रेशन कार्ड में नाम ऐड करना है या रिमूव करना है या लाइसेंस बनाना है या लाइसेंस को रीन्यू करना है, ये सारे प्रोसेस कैसे होते हैं, बहुत सारे लोगों को अच्छे से मालूम नहीं है। अगर मालूम है तो उनके पास टाइम नहीं है कि वो जाके इसको सारा खुद से करें, तो उसमें भी आप उनको सर्विस देके अच्छा कमा सकते हैं। उसमें भी चलते फिरते लड़के यहाँ पर जो काम कर रहे हैं बहुत सारे, मैं खुद जिनको जानता हूँ जिन्होंने कह लो भी इधर आज़ाद वीज़े पे आकर काम शुरू किया, ज़ीरो से शुरुआत की, आज माशाल्लाह उनकी पर मंथ इनकम 5,000-6,000 दिरहम है, 5,000-6,000 दिरहम ईजिली माशाल्लाह वो कमा लेते हैं। और फ्लैट्स का काम है वो भी, उसमें भी आपकी हिम्मत है, आपकी मेहनत है, ज़्यादा मेहनत करोगे तो आप जनाब महीने का 10,000 भी कमा सकते हो अल्हम्दुलिल्लाह। उसके साथ उसकी जिंदा मिसाल मैं आपके सामने बैठा हूँ कि आज से कह लो भाई मैं 4 साल पहले आया था किसी तरह कंपनी में, तो उधर से आके मेहनत की तो आज माशाल्लाह शुक्र अल्लाह का कंपनी भी है, गाड़ी भी है, लड़के भी काम कर रहे हैं, सब कुछ अल्लाह ने दे दिया, फैमिली भी इधर मेरी सेटल है और इनका भी अल्लाह का शुक्र अच्छी दे रहा है अल्लाह मुझे। तो उम्मीद करता हूँ आपको फ्रीलांस वीज़े के बारे में मैक्सिमम मालूमात मिल गई होगी, और मज़ीद बहुत सारे दोस्त हमारे ऐसे हैं जो यूरोपियन कंट्रीज़ में जाने के लिए इंटरेस्टेड हैं, कोई अमेरिका जाना चाहता है, कोई कनाडा जाना चाहता है, कोई यूरोप में सेटल होना चाहता है, उनके लिए भी फ्रीलांस वीज़ा एक बेहतरीन ऑप्शन है। उनको रिक्वेस्ट करूँगा कि बजाय इसके एजेंटों के चक्कर में आके आप लाखों रुपया मिलियंस रुपीज़ आपने आप ज़ाया करो, उससे बेहतर है कि आप अच्छे स्टेटस का फ्रीलांस वीज़ा लेके आप दुबई आएँ, इधर आके आप अपना काम करें, प्रॉपर अपनी बैंक स्टेटमेंट मेंटेन करें और
तकरीबन 6 माह के बाद फिर आप अप्लाई कर सकते हैं। उससे पहले आपको अपनी ट्रैवल हिस्ट्री बनानी पड़ेगी, मुख्तलिफ कंट्रीज के विज़िट करने पड़ेंगे, और जब ट्रैवल हिस्ट्री आपकी अच्छी बन जाएगी तो आप फिर किसी भी अच्छी कंट्री में बआसानी सेटल हो सकते हैं, और उसमें ख़र्चा भी बहुत आपका मुनासिब आएगा, इतना ज़्यादा पैसा भी उसके अंदर आपका वेस्ट नहीं होगा। जिस तरह पाकिस्तान से बेचारे लोग अप्लाई करते हैं, कोई 20 लाख रुपये दे रहा है, कोई 30 लाख रुपये दे रहा है, वो उन ज़ालिम एजेंटों से बचें और जो प्रॉपर वे है उस वे से आप आगे जाएँ। इंशाल्लाह आपको फ़ायदा होगा, आप हमें भी दुआएं देंगे, और इंशाल्लाह आपको बाकी लोग भी, घर वाले भी आपसे खुश होंगे जब अपने मिशन में आप कामयाब हो जाओगे, अल्लाह खैर करे। और इसी तरह जो है इंडिया से किसी भी कंट्री से दोस्त हैं जो यूरोप सेटल होना चाहते हैं, उनके लिए फ्रीलांस वीज़ा बहुत ही अच्छा ऑप्शन है। ठीक हो गया, उम्मीद करता हूँ आपको इनफ इन्फॉर्मेशन मिल गई है। इसी तरह कोई भी बंदा है वो फ्रीलांस वीज़ा के ऊपर आके, फिर हाँ बैंक की तरफ से सपोर्ट आपको अच्छी मिल जाती है, लोन वगैरह आप ले सकते हैं, बैंक पूरा सपोर्ट करता है उसमें आपको। जब आप अच्छे प्रोफेशन का वीज़ा लेते हैं उसमें बैंक आपको सपोर्ट करता है, बैंक आपको लोन करता है, तो उसके बाद जनाब आप यहाँ पर बिजनेस सेटअप कर सकते हैं छोटी अमाउंट से। मेरा ख्याल है कि अगर आपके पास 15 से 20 हज़ार दिरहम हैं, आपके पास मैक्सिमम कह लो भाई 12 हज़ार दिरहम भी अगर आपके पास हैं, तो उससे दुबई में आपकी अच्छी शुरुआत हो सकती है। मज़ीद क्या गाइडलाइन है, कैसे हो सकता है, वो आप मेरे व्हाट्सएप नंबर पर रब्ता करें। जो मेरा जो व्हाट्सएप नंबर है, नीचे से स्क्रोलिंग टेक्स्ट चल रहे हैं आप देख रहे होंगे, इसमें जो मज़ीद हम बाकी सर्विसेज दे रहे हैं वो सारी की सारी इसके अंदर हमने ऐड कर रखी हैं, तो उस सर्विसेज के हवाले से भी आप हमारे साथ रब्ता कर सकते हैं। तो इंशाल्लाह जितना हो सका आपको अच्छा गाइड करेंगे, और उम्मीद करता हूँ ये आज की जो वीडियो है ये आपको अच्छी लगी होगी। वीडियो अगर आपको अच्छी लगे दोस्तों से शेयर करें ताकि उनको भी फ़ायदा हो, और लाइक करें फेसबुक, ट्विटर, इंस्टाग्राम, लिंक्डइन, टिकटॉक, हर जगह इस वीडियो को वायरल करें ताकि लोगों को मैक्सिमम फ़ायदा हो, और लोग जो बेचारे परेशान हैं, मजबूर हैं, अच्छा रोज़गार चाहते हैं, उनको अच्छा मशवरा मेरे, अच्छा सलूशन मिले। बहुत शुक्रिया जी। और हमारा व्हाट्सएप नंबर है 00971502867453। और मज़ीद आपसे रिक्वेस्ट करूँगा कि हमारे चैनल को आप प्लीज़ लाजमी सब्सक्राइब करें, क्योंकि अभी भी मैं एनालिटिक्स में जाके जब चेक करता हूँ, अपनी वीडियोस के हवाले से स्टेटस देखता हूँ, तो बहुत सारे मेरे व्यूवर, उनको मैं बिल्कुल सलाम करता हूँ कि वो हमें देखते हैं, बहुत शुक्रिया उनका कि हमें वो लाइक करते हैं, फॉलो करते हैं, वीडियोज़ देखते हैं, टाइम निकालते हैं, और हमें भी, हमारी भी बड़ी हौसला अफजाई होती है कि यार हम अल्लाह का शुक्र अच्छा काम कर रहे हैं तो लोग हमें देख रहे हैं। तो उनमें अभी भी मेरे बहुत सारे दोस्त ऐसे हैं, व्यूवर्स मेरे ऐसे हैं जो उन्होंने अभी तक मुझे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, तो सबसे रिक्वेस्ट है कि प्लीज़ चैनल को लाजमी सब्सक्राइब करें। उसका आपको ये फ़ायदा होगा कि नेक्स्ट टाइम जैसे हम कोई वीडियो डालेंगे उसका जो नोटिफिकेशन है वो आपको यूट्यूब दे दिया करेगा। अभी आप चैनल पे जाके आपको पता लगता होगा कि हमारी न्यू वीडियो आ गई है, लेकिन अगर आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लेंगे, बेल आइकन को प्रेस करके ऑल नोटिफिकेशन ऑन कर लेंगे, उसका आपको फ़ायदा ये होगा कि नेक्स्ट टाइम जैसे कि हम वीडियो डालेंगे उसका नोटिफिकेशन ऑटो आ जा करेगा यूट्यूब की तरफ से। ठीक है जी, बहुत शुक्रिया, अल्लाह हाफिज़।